मैं शिवानी, वेलकम यू टू माय चैनल। आज हम बनाएंगे मटर पनीर, जो कि बहुत टेस्टी इंडियन डिश है और बनानी भी बहुत ही सिंपल है, बहुत अच्छी लगती है। इसे आप पूरी, पराठे या चावल किसी के भी साथ खा सकते हैं एंड बनाना भी बहुत इजी है। तो देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। ओके, तो मटर पनीर बनाने के लिए हमें चाहिए 4 बड़े टमाटर, 2 प्याज जो कि हमने काट के रख ली है, पनीर, 2 हरी मिर्च, आधा इंच अदरक, थोड़े मटर और थोड़े काजू। टमाटर और प्याज की हम पहले ग्रेवी बना लेंगे स्टार्ट करने के लिए। तो अभी हम इनकी ग्रेवी बनाते हैं। अभी प्याज की ग्रेवी बनके तैयार है। अब हम टमाटर, काजू, मिर्च और अदरक इन सब की ग्रेवी बना लेंगे। अभी हमने टमाटर की ग्रेवी भी बना ली है, जिसके अंदर हमने मिर्च, अदरक एंड काजू सब डाला है। काजू से थोड़ा सा मीठा टेस्ट आएगा, जो कि बहुत अच्छा लगता है मटर पनीर में। तो अब हम स्टार्ट करते हैं। हमने मसाले ले लिए हैं, तेज पत्ता, जीरा, धनिया पाउडर, मिर्ची हमने थोड़ी ली है क्योंकि ऑलरेडी प्यूरी में हरी मिर्च डाल दिया है, कसूरी मेथी, नमक, ये सूखे मसाले एंड किचन किंग मसाला। इफ़ यू वांट आप इसे स्किप भी कर सकते हैं, बट इससे अच्छा फ्लेवर आता है काफ़ी, तो मैं इसे यूज़ करती हूँ। अभी हम स्टार्ट करते हैं सब्जी बनाना। अभी हम इसके अंदर मस्टर्ड ऑयल डाल देंगे गर्म होने के लिए। अभी ऑयल गरम हो गया, हम इसके अंदर हींग पाउडर डाल देंगे, कसूरी मेथी थोड़ी क्रश करके डालेंगे तो अच्छा फ्लेवर आएगा। उसके बाद हम इसमें जीरा ऐड कर देंगे और इसको गरम हो देंगे। अब हम इसमें प्याज ऐड कर रहे हैं। अभी प्याज को थोड़ा चला लेंगे एंड गोल्डन ब्राउन होने तक पकाएंगे। अभी प्याज की प्यूरी हमारी पक चुकी है। अब हम इसमें टमाटर की प्यूरी ऐड कर देंगे एंड टमाटर में मैंने मसाले ऑलरेडी डाल दिए हैं ताकि वो अच्छे से पक जाए प्यूरी के साथ। अभी वो पकना स्टार्ट हो गया। अब हम इसमें हल्दी पाउडर ऐड करेंगे। अभी ये ऑलरेडी पक चुका है काफी। अगर आपको इसकी कंसिस्टेंसी ठीक लग रही है तो आप इसमें पानी ऐड मत कीजिए, लेकिन अगर आपको ज्यादा चाहिए ऑलरेडी काफी पक चुका है। अगर आपको इसकी कंसिस्टेंसी ठीक लग रही है तो ठीक है, अदरवाइज आप इसमें पानी ऐड कर सकते हैं। अभी ये पूरा पक चुका है और इसकी कंसिस्टेंसी भी ठीक है। अब हम इसमें मटर एंड पनीर ऐड करेंगे। मटर हमने ले लिया, अब हम इसको ऐड कर देंगे। हमारे पास थोड़ा मसाले लगे पनीर भी है, इसमें हमने मसाले लगा लिए, इसको भी हम ऐड कर देंगे। पनीर भी हमने इसमें डाल दिया है, इसको थोड़ा चलाएंगे और फिर कुकर को बंद कर देंगे। अभी हमने कुकर बंद कर दिया है, 1 सीटी आने तक का हम वेट करेंगे एंड उतनी देर में सब्जी बन जाएगी क्योंकि प्यूरी ऑलरेडी पक चुकी थी, तो हमें ज़्यादा वेट करने की ज़रूरत नहीं है। और ये देखने में बहुत अच्छी लग रही है, स्मेल बहुत अच्छी आ रही है। बहुत सिंपल एंड इजी रेसिपी, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। और आपको अच्छी लगी तो मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए एंड मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब।